काशिफ भाई घुग्गी लाने वास्ते अपनी जान हथेली ते रख के जड़ा ना, ये देखो ना जी दोस्तों, ये पैगाम है सबके लिए कि देखो जी बर्ड रिकवर लाजमी करना चाहिए। हाँ हैं काशिफ भाई माशाल्लाह जी कितनी मेहनत कर रहे हैं सही रिकवरी के बात लिए है, बर्ड की। अपनी जान जोखों में डालकर हाँ बिल्कुल जी। वेखी काशिफ भाई वेखी, पैर पक्का रखी जिथे भी रखे। नजर आई है थले वेखो, है जेड़ा तुहाडे लेफ्ट साइड ते मुड है।